हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल हिंदी इंग्लिश मिक्स ऑटोमोबाइल में, जहां पर मैं संदीप आप लोगों के लिए लेकर आता हूं ऑटोमोबाइल से संबंधित नॉलेजेबल्स वीडियो। और आज जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, उस वीडियो का टॉपिक है फ्यूल क्या होता है और ये कितने प्रकार का होता है और ऑटोमोबाइल में हम किस फ्यूल का यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना समय बर्बाद किए। स्टार्ट।